तोड़ देंगे, दोनों ने खर्राटे चालू कर दे। कौआ कौआ मेरी सास के सोनू ना देखो तनी बुरी तरह से खर्राटे ले रहा मैं कब ले रहा खर्राटे, मैं ना ले तो कब खर्राटे। हाँ कौआ मेरी सास के तेरे खर्राटे सुनता सुनता मेरे कान फटे जा रहे हैं, उन्होंने कह रहा मैं ना ले तो खर्राटे। ना तेरी सौकन भैया मैं कब खर्राटे ना ले तो कबूतरा ले रहा हो। अरे काय रे इतकू देखियो मेरी सास के कौआ मैं ले रहा हूं खर्राटे, काय झूठा नाम लगाया हो मेरो। अरे मेरी सास के कबूतरा का बात है, का कह रहा है तू ले तो ना खर्राटे। कब देखो मैं खर्राटे ले तो कब ले रहा हूं मैं खर्राटे, क्या पता मेरी सास के अब हाल ही तुम दोनों में कोई ना कोई खर्राटे जरूर ले रहे हो, एक दूसरे को नाम लगा रहे हो। मैं का सो रहा हूं, मैं का नींद आ रही कि कौवा मेरी सास को तेज तेज खर्राटे ले रहे हो जैसे बादल गरज रहे का। सारे कौवा चुप सो जाते, अभी मारो वो उठाई के उसके क्यों अब के तो सोए जा रहा हूं, ढेर दूंगा सारे काट के रख दूंगा काऊ से की अब के आवाज आ गई तो। अरे मेरी सास के खर्राटे अब बताऊंगा तुम्हें कौन सा खर्राटे लेगो। अरे मैया मरे को क्या बात है कौन सा मरे को क्या बात है गई मेरी सास के कौवा धरती पे कैसे पड़ो है, नींद ना आ रही का। तनी अच्छी खाट है, खाट तरह सोवे वो धरती पे सोवे वो पहले की तरह मेरी सास के कौवा उठ जा खाट पे सो जा अपनी पे। जाने बहुत चोट रात मारी है। अरे चूतिया बुतिया है वो, तू तो शर्म नाम की चीज हते है क्या ना, सोते बैठोना में तेरे रात मारी है, मैं का तो शर्म कर दे कछु। मेरी सास के कबूतरा जा कौवा ते कछु ना के वो पहले इतनी जोर जोर ते खर्राटे ले रो के सोन ना दे रो, अब इतनी जोर जोर ते खास रो के टीवी है गई है क्या जाए। कछु करू खर्राटे लऊ या खासू अब के कछु के दिखा दे जब बताऊंगा तो में के मारी इतने बुरी तरह अब के तलात मार दी, अब के मार के दिखा दे। तो चलो अब सो जा तुम्हें नींद ना आ रही तो मैं तो सो जान दो कम से कम। तो हाँ झंडुआ सारे होश में रहकर अब मारपीट करने की जरूरत ना है, छोरा पे बता दे रहा हूँ, अब देरती तू भे पे कर रहा हूँ, बता दे रहा हूँ सो जा। अरे कबूतरा तू ज्यादा कैसे बन के दिखा रहा, सारे चुप सो रहो जा कौवा की तरह तो खुराक देनी पड़ेगी। तो होश में रह ले सारे कौवा मत समझियो, इतनी बुरी तरह से खुराक दूंगा कि सारे 4 दिन उठोना जाएगा तो पे जा सो जा, नींद ना आ रही हो तो खुराक ले ले मुंह पे। आस्के के कबूतरा अब के तो सो जा रहा हूँ, अब की बार तुम दोनों ने में काऊ ने सांस निकाल देना तो सारे सांस बंद कर दूंगा तुम दोनों ने की।